श्रील प्रभुपाद वाणी की जय। 16 जून। यदि आप किसी का कुछ अच्छा किए बिना अथवा उसे कुछ दिए बिना उससे एक पैसा भी लेते हैं तो आप कर्जदार बन जाते हैं और आपको वह ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज के साथ लौटाना होगा। यह कर्म का नियम है। नव वृंदावन, 16 जून 1969। जगत गुरु श्रील प्रभुपाद की जय। श्रील प्रभुपाद वाणी की जय। Hara is the form of the word. Hare is the form of the word Hara when addressed, when she is addressed. And Krishna, when is addressed, the form does not change. This is grammatical rule. So Hare Krishna means, oh, the energy of Krishna, or energy of the Lord, and Krishna the Lord. So Hare Krishna. Hare Krishna means I am praying not only to the Lord, but to the energy also. This is natural, just like a man and woman. In the whole world, there is combination of male and female. Either any society, human society, or bird society, or dog society, or animal society. Why? This male and female, why? Female is the energy. Energy of the male. Why a man takes, marries a woman, takes responsibility, of course in your country, they marry as a matter of job, and immediately divorce after week or after 7 days. But marriage means to take full responsibility of a woman. That is real marriage. Vedic marriage. When we get married, our boys and girls, the boy take this vow that I take responsibility of your maintenance throughout your whole life. And the girl promises that I desire to serve you throughout my whole life. So the woman, the female, is the energy. When a man comes at home, he sees that everything is nicely decorated, my wife is well dressed and food stuff is nice prepared. He becomes encouraged. He can work more nicely. Therefore, woman is the energy. The woman gives the energy. And he can work. That where from this idea came? The idea came because it is originally there. Janmadasya gataha. Everything is coming from the Supreme. Otherwise, where do you get this idea? Sarvam Kalidam Brahma, without being in the origin. Bijaham Sarva Bhutanam. Krishna says that I am the root of everything. So, if this energy, male and female combination, is a necessity, so where from this and necessity came into existence unless it is there in the origin? Therefore it is to be understood that the absolute has energy. He has got different energies. By his energies he is acting. And that is confirmed in the Vedic Sutra. Prasa Sakti Vividhaiva Sriyate. The Supreme Absolute Truth has multi-energies. Parasya Shakti Vividhaivasyati, multi-energies. And Sabhaviki Jnana Vala Kriyacha. And by his energies, he is working in such a nice way that it appears that it is being automatically done. Just like this tape record,
is working. How it is working? The electric energy is there. By the electric energy, the machine is so nicely working that when it is applied, So energy is working. I am speaking, my speaking energy is acting. Electric energy is helping. This machine energy is accepting. And a nice thing is coming. Similarly, the whole cosmic manifestation is the manifestation of the energies. The rascal, they do not understand. And when it is stated that everything is Brahma, that is to be understood that everything is working under the energy of the Supreme Brahma. That is the real meaning. But this is simultaneously one and different. When this tape record will play, it will play exactly, I am speaking to you, there will be no difference of voice. If somebody hears from other room, he'll understand that Swamiji is speaking, but still that speaking is different from me. Because my energy is working there. Similarly, there are two kinds of energies. Just like when I am speaking, this is my real energy. And when this tape recorder will speak, that is also my energy, but that is separated energy. Similarly, this material manifestation is separated energy. And there is direct energy. This material energy, separated energy is the reflection of the direct energy. Just like when this tape record will be replayed, it is the reflection of my original speech. Similarly, this material manifestation is a reflection of the original energy, internal energy. Therefore, the Bhagavad Gita, it is stated that parvati reflection. Urdhamulam adhushakha. Parvati, a tree, this may. But the cosmic manifestation is compared just like a tree with root upwards. That means parvat. Have you seen a tree upwards, root? I've heard an analogy to that before. Yeah. So this material world is parvat, a reflection of the original energy. So this Hare means we are directly approaching the original energy of the Supreme Lord. Please accept me under you. Now I am under reflection. I am trying to get substance from the reflection. Suppose a tree is reflected by this bank of a river, the exact. So if somebody dives into the river and tries to take fruit from that tree, it will not be possible because that is reflection. One has to go to the real tree. So we are hankering after life. We are hankering after pleasure, but we are seeking pleasure in the reflection, Maya, that we are frustrated. Confused. Therefore, this prayer is to the original energy. Without energy, the Lord is not without energy. Radha Krishna, Lakshmi Narayan, Sita Ram. So God is always with energy. Without energy, He is incomplete. Sun, without sunshine, is incomplete. Is it possible?
Can one think of sun without sunshine? Similarly, the Mahama theory that the absolute is without energy. There is no energy. Absolute is. They are misunderstood. The energy is not different from the energetic. That's why sun sign is not different from the sun. Neither the sun sign has got any existence without the sun. Nor the sun can exist without sun sign. They are so intimately related. Similarly, the Lord and the energies are so intimately related. They cannot be separated. But they are not one. This is the whole philosophy. So, we are praying to the original energy. Hare Krishna. So, because energy and the energetic, Radha Krishna. Radha Krishna, they are not separate. But it is pleasure. When they are separated, Radha and Krishna, that is energetic. That is giving impetus. Listen, that's like the man and the woman. They come from the same source, but one body is energetic to the other. Man is energy to the woman, woman is the energy to the man. Why the creation is not one kind? Why there is fair sex? They're coming from the same womb of the mother. Why not one? Boy only. Why girl? Why nature has provided like that? Let simply boys come. No, this is equal. But the whole thing is perverted reflection. Here the man, woman, the energy, it is simply. But by this one can understand the reality. Just like the shadow, the five fingers, one person who is not misled, he can understand that the original palm has five fingers, although he cannot see it from the shadow. Similarly, from this energy, work of the energy, in this material perverted reflection, one can understand that there is a reality. In the reality, in the abode of Krishna, the same things are there, the same trees are there, the same thing are there, but they are original. Personal energy. And here, they are simply imitation or parvati reflection. Not imitation. The exact word is parvati reflection. The same example, just like a tree on the bank of a river is reflected or parted. The root upwards and the branches downward. This world is light. And that is described in 15th chapter of Bhagavad Gita. So one has to learn all this thing. Everything is there. Hare Krishna. Bhagavad Gita, Adhyaya 2, Shlok Sankhya 15. यम हि न व्यथन्ते ते पुरुषं पुरुषर्षभ सम दुख सुखं धीरं सो अमृताय कल्पते। हे पुरुष श्रेष्ठ अर्जुन, जो पुरुष सुख तथा दुख में विचलित नहीं होता और इन दोनों में समभाव रहता है, वह निश्चित रूप से मुक्ति के योग्य है। अभी पिछले श्लोक में भगवान ने बताया ताम तितिक्षो से भारत कि सुख आए चाहे दुख आए या ठंडी आए या गर्मी का मौसम आए, ये चक्र जैसा वो चलता रहता है, चलता रहता है। जो ऊपर जाता है वो नीचे आता है, जो नीचे जाता है फिर ऊपर जाता है, ये चलता रहता है। तो उसमें विचलित क्यों होना? आप साइकिल चलाते हैं, मान लीजिए आपका साइकिल का दो टायर होता है, अब वो टायर आगे ही नहीं बढ़ रहा है, तो आप आगे बढ़ेंगे? आप आगे बढ़ पाएंगे?
नहीं बढ़ पाएंगे, क्योंकि जब टायर का जो ऊपर वाला हिस्सा है वो नीचे जाएगा और नीचे वाला ऊपर आएगा फिर ऊपर वाला नीचे, तभी तो मतलब साइकिल आगे बढ़ रही, तब आगे बढ़ेंगे। तो विचलित तो आप तब होने चाहिए जब आप पैडल मार रहे हैं और साइकिल बढ़ ही नहीं रहे। क्यों, क्या हो गया, दोनों टायर स्टक कैसे हो गया, आगे नहीं बढ़ रहा, तब विचलित होना चाहिए। लेकिन जब टायर चल रहा है तो क्यों विचलित होना। तो जीवन में, भौतिक जीवन में कभी सुख कभी दुख, कभी सर्दी कभी गर्मी, कभी अच्छा कभी बुरा, ये तो चलते रहता है। और जन्म मृत्यु के चक्कर के बंधन से बाहर निकलना मतलब साइकिल में कुछ स्पेशल पावर है जो फ्लाइट के जैसे उड़ जाएगा, वो चक्कर से बाहर हो गए, वो वैकुंठ चला जाएगा। तो यहां पे बता रहे हैं भगवान की जो पुरुष, पुरुष का मतलब जब भगवान कह रहे हैं तो पुरुष हो या स्त्री हो, कोई भी हो, बच्चा हो, कोई भी हो, वह जब ये सहता है, समझ जाता है, अरे ये तो चलता रहता है, फिर उसको दुख नहीं होगा, वो इन चीजों से अलग हो जाएगा। जैसे आप पहली बार मान लीजिए कुछ गलत होते हुए देखते हैं तो आप घबरा जाते हैं, लेकिन आप देख रहे हैं कि तो चलते ही रहता है, संसार है, ये संसार में जन्म होते रहता है, मृत्यु, कोई व्यक्ति मृत्यु को गलत बोलता है, लेकिन मृत्यु नहीं होगी तो आगे कैसे बढ़ेगा, नया जन्म कैसे मिलेगा। अभी भीष्म की मृत्यु होगी शरीर की, तभी तो भीष्म को नया शरीर मिलेगा ना, कि यही बूढ़ा शरीर लेके भीष्म चलते रहेंगे, इसमें और शरीर बूढ़ा होता जाएगा, बीमार होते जाएंगे। तो आगे बढ़ने के लिए प्रोग्रेसिव पाथ, तो इसलिए आगे बढ़े। फिर जब एक मैच्योर व्यक्ति होता है, वो जब सुनता है कि ओह इसकी मृत्यु हो गई, हमारे कॉलोनी में किसी की मृत्यु हो गई, हमारे कॉलोनी में किसी का जन्म हुआ है, किसी का बच्चा जन्म, ठीक है, संसार में मृत्यु और जन्म दोनों चलते रहता है, तो ये दोनों से अपने आप को अलग रखें। चाहे मृत्यु हो तो दुखी ना हो, चाहे जन्म हो तो सुखी ना हो, तब वह व्यक्ति आनंद को प्राप्त करता है। कोई व्यक्ति संन्यास लेता है जो गृहस्थ है, अब उम्र हो गई, संन्यास लेना चाहिए, क्योंकि अगर उसको परफेक्शन चाहिए, सिद्धि चाहिए, हा? तो फिर उसको अपने आप को समाज से काटना पड़ता है, अनासक्त होना पड़ता है। तो मान लीजिए उसकी पत्नी है, बच्चे हैं, घर है, वो सब छोड़ के वो संन्यास लेता है, उम्र हो गई ना, अभी तो नाती पोते हो गए और कितना साल रहेंगे, तो वो संन्यास ले रहा है अपने आप को आगे बढ़ाने के लिए, भक्ति में अपना उद्धार करने के लिए। फिर उसको जैसे घर में बैठ के खाना मिलता था, आराम मिलता था, शायद वैसा ना मिले, तपस्या करे, चलता रहेगा, अलग अलग जो धाम है भगवान के वहां वो भ्रमण करता रहेगा, जो भिक्षा में मिला उसको खा लेगा, जहां सोने की जगह मिली वो जब सहेगा इसको, तभी ना आगे बढ़ेगा। तो फॉर द हायर हम तपस्या करते हैं, शास्त्रों में बताया गया कि हमें तपस्या करनी चाहिए। क्यों तपस्या करनी चाहिए, कि हम भक्ति में आगे बढ़ सकें। सवेरे उठने के लिए बोला गया है ब्रह्म मुहूर्त में 4 बजे उठने के लिए, क्यों 4 बजे उठेंगे ठंडी में, क्यों उठेंगे, क्योंकि आप उस समय उठ के जब भगवान के पवित्र नामों का उच्चारण करेंगे, सर्दी हो या गर्मी हो, तो आप भक्ति में, फायदा तो आपका है ना, ऐसा तो नहीं कि आप 4 बजे उठ के भक्ति करेंगे तो मुझे कुछ फायदा मिलने वाला है, वो फायदा आपका है। तो कुछ भी तपस्या करते हैं, इस भौतिक संसार में भी लोग तपस्या करते हैं, देखिए पढ़ाई तो इतना तपस्या है, जॉब कितना बड़ा तपस्या है, बिजनेस तपस्या है, 12 घंटा 14 घंटा 16 घंटा, कितने सारे लोग हैं जो सेल्समैन होते हैं, बॉम्बे जैसे शहर में, दिल्ली जैसे शहर में इतना घूमना पड़ता है, एक एक दिन में 100 किलोमीटर से ज्यादा, सैलरी तो ज्यादा होती है, लेकिन क्या करेंगे, घर चलाने के लिए तपस्या करनी। तो भौतिक संसार में जीने के लिए तपस्या है हर जन्म में। तो भगवान कह रहे हैं कि एक बार तपस्या कर लो अर्जुन,
आध्यात्मिक भौतिक जीवन के लिए आप तपस्या कर रहे, एक बार आध्यात्मिक जीवन के लिए तपस्या करो, एक बार तपस्या करोगे शुद्ध हो जाओगे, मेरे धाम आ जाओगे, फिर कभी भी तपस्या नहीं करनी पड़ेगी, सनातन काल तक तपस्या नहीं करनी पड़ेगी, आनंद में रहो। भगवान चैतन्य महाप्रभु 24 साल के, वे तो भगवान है, ये क्या हमको बोल रहे। उनकी तो एक माँ, पिता नहीं थे, जा चुके थे, माँ थी और 16 साल की उनकी पत्नी, लेकिन उन्होंने 24 साल के थे फिर भी उन्होंने संन्यास लिया। अभी कोई कहेगा ये तो अन्याय है ना, ये क्या भगवान सिखा रहे हैं, विधवा माँ को छोड़ देना, पत्नी को छोड़ देना 16 साल की उम्र की, हाँ ये क्या कोई सही शिक्षा है। लेकिन भगवान संन्यास नहीं लेंगे तो हमारा उद्धार कैसे होगा, तो भगवान ये शिक्षा दे रहे हमारे लिए। अभी कोई बोलेगा ये गलत है, तो फिर वो जो आर्मी ऑफिसर, हजारों लाखों आर्मी के सिपाही जो जाके बॉर्डर पे खड़े हैं सर्दी में, गर्मी में, वो रेगिस्तान में खड़े होते हैं गर्मी में, कश्मीर के बॉर्डर पे जाके ठंडी में खड़े होते हैं, अरुणाचल में खड़े होते हैं जहां पे इतनी बर्फ गिर रही है कि कुछ भी जम जाए, वहां पे आदमी का क्या स्थिति है। और घर में उसकी पत्नी है, छोटा बच्चा है, माँ है, सबको छोड़ के जा रहा है ना, क्यों? रक्षा करने, देश की रक्षा करने, यानी हमारी रक्षा करने, तभी तो हम यहां बैठ के भजन कर पा रहे। तो वैसे ही भगवान और भगवान के भक्त और ऐसे कुछ महापुरुष होते हैं जो सब छोड़ते हैं दूसरों के लिए। अपने लिए तो हर कोई तपस्या कर रहा है, लेकिन दूसरे के लिए कौन कर रहा है? जैसे सिपाही खड़े तपस्या कर रहे हैं, वैसे ही कुछ लोग साधु बनते हैं, ब्रह्मचारी बनते हैं, संन्यासी बनते हैं कि दूसरों का उद्धार कर सके, भले अपने घर में थोड़ी तकलीफ हो रही हो अपने माता पिता। ऐसा नहीं है कि सिपाही वहां पे खड़ा है, मान लीजिए जंग हो गया, तो माता पिता को, पत्नी को, बच्चे को चिंता होती है ना, हमारा पति जो है वो सलामत वापस आएगा कि नहीं आएगा, सुरक्षित रहेगा कि नहीं रहेगा। ऐसे ही मौसम इतना खराब होता है, इस बार कितनी सर्दी पड़ी, जो सिपाही वो खड़े हैं सियाचिन में, हाँ उनका कितना धन्यवाद देना चाहिए, वो हमारे शरीर की रक्षा कर रहे हैं तो हम इतना धन्यवाद देना चाहिए, ऑब्वियसली शरीर है तो हम भजन कर पाएंगे। तो जो हमारे आत्मा का उद्धार करा रहा है, हमारे आत्मा की रक्षा कर रहा है, वह भगवान या भगवान के भक्त जो साधु, जो सन्यासी बनते हैं, जो प्रचार करते हैं, अपना घर छोड़ के क्या गलत कर रहे हैं बताइए। हमको तो धन्यवाद देना चाहिए कि हमारे लिए कर रहे हैं, हम तो घर में बैठे हैं। नंद बाबा बोलते हैं कि गर्ग मुनि थे कि प्रभु आप जैसे साधु सन्यासी भ्रमण करके हम जैसे गृहस्थों का उद्धार करते, नहीं तो हम गृहस्थ तो घर में बैठे हैं सवेरे से शाम तक, दुकान, पैसा कमाना, बच्चे को स्कूल छोड़ना, यही जीवन है हमारा। आप जैसे लोग हमारा उद्धार करते हैं, इसीलिए किसी व्यक्ति को कुछ तपस्या करनी चाहिए। तपो दिव्यम पुत्र का ये ना, भगवान कहते हैं ऋषभ देव अपने पुत्रों से कि बेटा तपस्या करनी है ना तो दिव्य तपस्या करो, तो संन्यास लेना है ना तो ऐसे ही नहीं कि संन्यास लेना है थोड़ा भिक्षा मांग के खा लिया, नहीं, संन्यास लेना मतलब प्रचार करना, दूसरों का उद्धार करना, वो महत्वपूर्ण है। नहीं तो फिर संन्यास लेने का क्या, संन्यास तो ऐसे ही वर्जित है कलयुग में, लेकिन संन्यास तब लेना चाहिए जब आप प्रचार करने पे फोकस, उद्देश्य आपका हो दूसरों का भला करना। आप तपस्या कर रहे हैं, आपके घर वालों को सहना पड़ रहा है, दूसरों को कोई बोलेगा लेकिन फिर भी माँ बाप को छोड़ दिया, पत्नी को छोड़ दिया या जो भी है, नहीं तो उनका भगवान रक्षा करेंगे ना, उनका भगवान ध्यान रखेंगे, उनको भी उद्धार होगा। घर का एक सदस्य शुद्ध भक्त बन जाएगा तो 21 पीढ़ियां को उद्धार हो जाता है, एक का क्या है। तो इसीलिए भगवान कह रहे हैं अर्जुन ये तपस्या है तुम्हारे लिए, इनको मारना, लेकिन इसमें इनका भी भला होगा, तुम्हारा भी भला होगा और मैं प्रसन्न होऊंगा, इसीलिए तुम करो उसको। हरे कृष्ण।